महीनों तक होने वाली खांसी, जुकाम व टॉन्सिल का होगा पूरा इलाज। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर मनीष। दोस्तों, अगर आपने हमें फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो करें। हम आपको डेली आयुर्वेद औषधियों को लेकर नई नई जानकारियां देंगे। दोस्तों, अगर किसी को महीनों से कफयुक्त खांसी, सूखी खांसी और साथ ही दुर्गंध युक्त चिकना बंधा हुआ बलगम आता है और सर्दी हो, जुकाम हो या टॉन्सिल बढ़े हुए हो, तो इसके लिए आयुर्वेद की शारंद्र संहिता में वर्णित मरीचादि वटी इन सब समस्याओं से छुटकारा दिला सकती है। इस गोली को एक एक करके धीरे धीरे दिन भर में 10 से 12 गोली चूसना है, जिससे आपको इन सब समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें ताकि इस आयुर्वेद की बेहतरीन औषधि का लाभ उठा सके।